अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू ऑल इन माई चैनल पिजन्स ऑफ ढक्कन। नो लिमिट टू फ्लाइट, उड़ान की कोई हद नहीं। मैं मोहम्मद इरफान खान, इंडिया हैदराबाद ढक्कन से। तो काफ़ी टाइम के बाद बीमारियों के ऊपर वीडियोस आ रही है, तो इंशाल्लाह कोशिश करूँगा जो मेडिसिन मैं आपको बताऊँ वो आपको यूज़फुल हो, काम में आए। और जब जितने भी अब तक वीडियोस मैंने डाली हैं काफ़ी पावरफुल और यूज़फुल रही है, तो कोशिश करूँगा ये जो वीडियोस लेकर आया हूँ मैं, ये भी आपके लिए जो है यूज़फुल रहे। तो इसमें जो है मैं जो वीडियो बनाने जा रहा हूँ वो उन भाइयों के लिए जो भाइयों के पास वेटरनरी शॉप्स पास में नहीं है, जिनको नहीं मिल पा रही है और वो व्हाट्सअप कर रहे हैं, कॉल कर रहे हैं कि क्या करें। तो ह्यूमन मेडिकल भी मैं बताया हूँ, ह्यूमन मेडिसिन्स। तो दो भी मैं बताने के बाद और एक मेडिसिन जो कि होम्योपैथिक है। जो भी भाई की एरिया में क़रीब हो, जो भी जा सकता हो वो इजीली ले पाएगा। ये जैसे कि सर्दी का मौसम चल रहा है, काफ़ी भाई जो है सर्दी खांसी के लिए पूछ रहे हैं मेडिसिन्स, और वेटरनरी शॉप्स क़रीब नहीं है। और ह्यूमन मेडिकल भी मैं बताया हूँ, एलोपैथिक मेडिसिन भी बताया हूँ। और एक मेरे पास अभी अच्छी मेडिसिन आई है और मैंने इसको यूज़ भी किया है, काफ़ी अच्छा इसका जो है रिज़ल्ट रहा है मेरे पास। तो मेडिसिन बता देता हूँ मैं आपको। ये कंपनी है सीसी ड्रॉप्स, कफ एंड कोल्ड के लिए, जो आपको हर कबूतर को 5 ड्रॉप्स पिलाने होंगे सुबह शाम, जिससे जो कबूतर को सर्दियों में खांसी हो रही है, ज़ुकाम हो रहा है, वो जो है जल्दी से कम हो जाएगा। ये रहा नाम इसका, सीसी ड्रॉप्स कफ एंड कोल्ड। ये देख लीजिए, करीब से बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये देखिए, इसका प्राइस है 120 रुपीज़। 5 ईयर्स तक इसकी एक्सपायरी है, ये देख सकते हो आप। तो ये एक ड्रॉप्स है जो सर्दी खांसी के लिए है। सर्दी खांसी के बाद आपके पास जो भी कबूतर है जिसको जो है आप जैसे कि बच्चों में इस्तेमाल कर सकते हैं, छोटे बच्चों के लिए चाहे बड़ों के लिए। ये है मामा नेचुरा फॉर चिल्ड्रंस स्पेशली। ये भी आपको ड्रॉप्स है, ये भी बता देता हूँ आपको। सॉरी, ये जो है ये देखिए, यही दे रहा होगा आपको। ठीक है, इसका प्राइस भी बता देता हूँ आपको मैं। इसका प्राइस है 110 रुपीज़। तो ये आपको जो है होम्योपैथिक में आएगा, होम्योपैथिक मेडिसिन है, यही देख लीजिए। और नाम दोनों के भी एक साथ बता देता हूँ। ये आपको जो है इसके भी आपको जो है 6 पीसेस लेना है, होम्योपैथिक है, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, सुबह शाम आप दे सकते हैं। ये तो भी बता देता हूँ नाम आपको, ये देखिए ये है, ठीक है। डीपीपी में मैं इसका नाम डाल दूँगा, तो ये यूज़ करिए आप। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है होम्योपैथिक का। तो उससे पहले मैंने वेटरनरी और एलोपैथिक मेडिसिन बताए थे। तो जो भाई को जो अवेलेबल हो, जिसके एरिया में जो है इजीली आपको मिल जाए मेडिकल, वहाँ से आप कहीं से भी ये मेडिसिन ले सकते हैं। और इसमें मैंने जो है इससे पहले होम्योपैथिक भी बताया और एलोपैथिक अभी और आपको जड़ी बूटी भी बताया, यानी कि अब तक मैंने पूरे 4 के 4 बता दिए हैं, ठीक है। होम्योपैथिक, एलोपैथिक, वेटरनरी और जड़ी बूटी, ठीक है, 4 भी बता दिया हूँ। ये यूज़ करिए आप। और ये मिलेंगे कहाँ पर? जहाँ पर भी आपके एरिया में सागर स्टोर्स है, होम्योपैथिक का सागर स्टोर हर स्टेट में अवेलेबल है। उसका मेरे पास कार्ड अभी अवेलेबल नहीं है, अगर गूगल पे चेक करेंगे तो आप मिल जाएगा, वहाँ से जाके ले सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। और बहुत ही अच्छा फ़ायदा है इसका। 3 से 4 दिन के अंदर आपको रिज़ल्ट मिल जाएगा, दूसरे दिन में ही मिलेगा। आहिस्ता आहिस्ता 3 से 4 दिन 5 दिन होंगे तो ईज़िली आपको ये यूज़ कर सकते हैं, और बाद में भी यूज़ करवा सकते हैं आप इसको। तो देखिए, वीडियो अच्छी लगी तो शेयर करिए, यूज़ करके देखिए, इंशाल्लाह आपको भी ये फ़ायदा देगा, ठीक है। अलविदा, अल्लाह हाफ़िज़।